हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी टू गेन। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर की कुछ क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने वाले हैं। ओके सो फ्रेंड्स, अगर आप एनटीपीसी एंड रेलवे एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको डेली एनटीपीसी एंड रेलवे का वीडियो मिल जाएगा। ओके सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, द मेक इन इंडिया लोगो इज मेड अप ऑफ व्हाट। मतलब मेक इन इंडिया लोगो किससे बनाया हुआ होता है। फ्रेंड्स, आप सभी लोग देखे होंगे कि मेक इन इंडिया लोगो में एक लायन होता है, ओके, जो कि पहिए की दांता में बनाया हुआ है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लायन मेड अप ऑफ कॉक्स। ओके, ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ डू इंडियन सेलिब्रेट होली। मतलब इंडियन मतलब भारतीय कैसे होली सेलिब्रेट करते हैं। फ्रेंड्स, ये आप सभी को तो पता होगा, होली में क्या होता है ना, होली में कलर पाउडर एक दूसरे को मारते हैं। ओके सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाय थ्रोइंग कलर पाउडर एंड वाटर ऑन ईच अदर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन इंडियन स्पोर्ट व्हाट डज HIL स्टैंड फॉर। मतलब भारतीय खेल में HIL का मतलब क्या होता है। फ्रेंड्स, HIL का मतलब होता है हॉकी इंडियन लीग। ओके, जिसको 2013 में शुरू किया गया था। ओके एंड फ्रेंड्स, हॉकी इंडियन लीग में टोटल 6 टीम खेलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालगुडी डेज इज बेस्ड ऑन द वर्क्स ऑफ व्हिच इंडियन राइटर। मालगुडी डेज किस भारतीय लेखक की रचना पर आधारित है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, RK नारायण। ओके, मालगुडी डेज RK नारायण भारतीय लेखक की रचना पर आधारित है। ओके एंड फ्रेंड्स, ये जो मालगुडी डेज इसको 1943 में पब्लिश किया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एट व्हाट टाइम डिड इंडिया गेन इंडिपेंडेंस ऑफ 15 अगस्त 1947। 15 अगस्त 1947 को भारत को किस समय स्वतंत्रता प्राप्त हुआ था। फ्रेंड्स, मतलब 1947 में जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुआ उस समय टाइम क्या हुआ था। मतलब मॉर्निंग था या मिड इवनिंग था या मिडनाइट था या नून था। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिडनाइट। ओके, मतलब आधी रात था। ओके फ्रेंड्स, 15 अगस्त 1947 को जब भारत को स्वतंत्रता मिला था तो मिडनाइट मतलब आधी रात था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द साइंस ऑफ आर्ट ऑफ डिजाइनिंग एंड एक्सीलरेटिंग प्रोजेक्टाइल्स सो एज टू अचीव ए डिजायर्ड परफॉर्मेंस कॉल्ड। प्रोजेक्टाइल को डिजाइन और तेज करने का विज्ञान या कला को क्या कहा जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बालिस्टिक्स। ओके फ्रेंड्स, बालिस्टिक्स का मतलब क्या होता है, मूविंग अंडर द फोर्स ऑफ ग्रेविटी ओनली। मतलब केवल गुरुत्वाकर्षण बल के तहत आगे बढ़ना। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है अभी जितने भी कंट्री हैं वो बालिस्टिक्स मिसाइल बना रहे हैं। मतलब ये केवल गुरुत्वाकर्षण बल के तहत आगे बढ़ता है। ओके सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बालिस्टिक्स। ओके, प्रोजेक्टाइल को डिजाइन और तेज करने का विज्ञान या कला को बालिस्टिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द सिमिलरिटी इन द फॉलोइंग। मतलब यहाँ पे चार्ट दिया हुआ है, इनके भीतर सिमिलरिटी क्या है। ऑप्शन है, ऑल ऑफ देम आर फ्रूट्स। मतलब ये सभी फल हैं। ऑप्शन बी, ऑल ऑफ देम आर नेम्स ऑफ सीजन। ये सभी ऋतु का नाम है। ऑप्शन सी, ऑल ऑफ देम आर कलर्स। मतलब ये सभी कलर का नाम है, मतलब ये सभी कलर हैं। या ऑप्शन डी, ऑल ऑफ देम आर शेड्स ऑफ ऑरेंज। मतलब ये सभी नारंगी का एक एक रूप होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑल ऑफ देम आर कलर्स। ये सभी कलर मतलब रंग है। ओके, ऑरेंज मतलब नारंगी रंग, पीच मतलब पीला रंग। ओके, ऑलिव मतलब ये डार्क येलिश ग्रीन कलर होता है। ओके, ऑलिव। क्रोम मतलब क्या, क्रोम क्या होता है, क्रोम एक शेडो कलर होता है। ओके सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑल ऑफ देम आर कलर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डज डबुल स्टैंड फॉर। डबुल का मतलब क्या होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। ओके फ्रेंड्स, डबुल क्या करता है ना, डबुल एक एरिया मतलब एक रीजन को हाई स्पीड नेटवर्क मतलब हाई स्पीड डाटा प्रोवाइड करता है। ओके, जैसे कि वाईफाई भी डबुल का अंडर आता है। ओके फ्रेंड्स, डबुल एंड वाईफाई के भीतर अंतर क्या है। डबुल कोई भी रीजन में मतलब कोई भी एरिया में प्रोवाइड करने में कंडीशन नहीं होता है। ओके, बट वाईफाई एक एरिया में प्रोवाइड करने के लिए इसका एक स्टैंडर्ड होता है। मतलब ये एक वर्जन को प्रोवाइड करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डज बाइकैमरल लेजिस्लेचर मीन। मतलब द्विसदनीय लेजिस्लेट क्या होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लेजिस्लेटर्स आर डिवाइडेड इनटू 2 सेपरेट असेंबली। फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी लेजिस्लेटर होते हैं उनको 2 असेंबली और 2 चैम्बर्स और 2 हाउस में डिवाइड किया जाता है, मतलब बांटा जाता है। ओके, जैसे कि हमारा इंडिया में एक है राज्यसभा और एक लोकसभा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे राज्यसभा के लिए अलग सा हाउस है, मतलब अलग सा चैम्बर है।
एंड लोकसभा के लिए अलग सा चैम्बर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच इज द मोस्ट अबंडेंट कॉम्बस्टिबल नेचुरल गैस? सबसे प्रचुर मात्रा में दहनशील प्राकृतिक गैस कौन सा है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मीथेन। ओके, मीथेन सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाला दहनशील प्राकृतिक गैस है। ओके, ये रंगहीन, गंधहीन और गैर जहरीला है और एक पीलापन के साथ जलता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच अमंग द फॉलोइंग इज द लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक इन इंडिया? निम्नलिखित में से भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी का झील कौन सा है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उलार लेक। ओके, जो कि जम्मू कश्मीर में है। ओके, एंड फ्रेंड्स ये उलार लेक झेलम नदी के ऊपर है। एंड फ्रेंड्स उलार लेक का लंबाई कितना है? 16 किलोमीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, द फेमस कामेल ट्रेडिंग इवेंट इज ए पार्ट ऑफ दिस एनुअल फेयर? प्रसिद्ध ऊंट व्यापार कार्यक्रम कौन सी वार्षिक मेला का एक हिस्सा है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पुष्कर मेला। ओके, फ्रेंड्स पुष्कर मेला कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान में। एंड फ्रेंड्स पुष्कर मेला का और एक नाम है कार्तिक मेला। ओके, क्योंकि पुष्कर मेला को कार्तिक महीना में मनाया जाता है। ओके, इसीलिए इसका और एक नाम है कार्तिक मेला। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट आर विविपारा? विविपारा क्या है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन है, वर्टिब्रेट्स दैट आर बोर्न लाइव। ओके, मतलब केसरों जो जन्मजात होते हैं इसे विविपारा कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज ए लाइमरिक? लाइमरिक क्या है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए फॉर्म ऑफ पोएट्री मोस्टली इन 5 लाइन्स। मतलब कविता का एक रूप अधिकतर 5 पंक्तियों में। ओके, मतलब कुछ कविताएं होते हैं जिसका ओनली 5 पंक्तियां होता है। ओके, उसको लाइमरिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ एनुअल इज टू 1 ईयर देन क्विनल? फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा एनुअल इक्वल टू कितना होता है? 1 ईयर। देन फ्रेंड्स क्विनल इक्वल टू कितना होता है? 5 ईयर्स। ओके, फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन है 5 ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड्रोमेडा इज ए? एंड्रोमेडा क्या है? फ्रेंड्स एंड्रोमेडा एक गैलेक्सी मतलब एक तारकापुंज है। ओके, जो कि रात के आकाश में अंडाकार की तरह दिखाई देता है। ओके, एंड फ्रेंड्स ये कहाँ पे दिखाई देता है? ये मिल्की वे मतलब आकाश गंगा के पास ही ये दिखाई देता है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गैलेक्सी नाइबरिंग द मिल्की वे। ओके, ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुज क्वाड इज इन प्रैक्टिस ऑफ टॉलरेंस वंस एनिमी इज द बेस्ट टीचर? सहिष्णुता के अभ्यास में किसी का दुश्मन सबसे अच्छा शिक्षक है। फ्रेंड्स ये किसकी बोली है? मतलब ये किसने बोली है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, द दलाई लामा। ओके, फ्रेंड्स ये दलाई लामा ने बोला है। एंड फ्रेंड्स दलाई लामा कौन है? फ्रेंड्स दलाई लामा बौद्ध धर्म का धर्मगुरु है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज सिग्मो? सिग्मो क्या है? ऑप्शन ए, ए गॉन स्प्रिंग फेस्टिवल है। ऑप्शन बी, ए टॉलेस्ट पीक इन नीलगिरी है। ऑप्शन सी, ए टाइप ऑफ रंगोली है। या ऑप्शन डी, वन ऑफ द नेम ऑफ लॉर्ड शिव, मतलब लॉर्ड शिव का एक नाम है। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गॉन स्प्रिंग फेस्टिवल, मतलब ये एक बसंत उत्सव होता है जो कि गोवा में मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिगो लेजर इंटरफेरोमीटर ऑब्जर्वेटरी वाज रिसेंटली इन द न्यूज, व्हाई? फ्रेंड्स लिगो जिसका फुल फॉर्म है द लेजर इंटरफेरोमीटर ग्रेविटेशनल वेव ऑब्जर्वेटरी, ये अभी काफ़ी न्यूज में है। तो फ्रेंड्स लिगो क्या है? मतलब लिगो का काम क्या है? फ्रेंड्स लिगो ये एक लार्ज स्केल फिजिक्स एक्सपेरिमेंट एंड ऑब्जर्वेटरी होता है। ओके, जो कि ब्रह्मांडीय गुरुत्वाकर्षण तरंग मतलब ग्रेविटेशनल वेव का पता लगाने और एक खगोलीय उपकरण मतलब एस्ट्रोनॉमिकल टूल के रूप में गुरुत्वाकर्षण तरंग टिप्पणियों को विकसित करने के लिए एक बड़े पैमाने पर भौतिक प्रयोग और बोधशाला होता है। ओके, फ्रेंड्स सिंपल भाषा में समझें तो ये ग्रेविटेशनल वेव मतलब गुरुत्वाकर्षण तरंग को ये डिटेक्ट करता है, मतलब गुरुत्वाकर्षण तरंग का पता लगाता है। ओके, सो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डिटेक्शन ऑफ ग्रेविटेशनल वेव। ओके, ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन व्हिच सेंचुरी डिड पोर्तुगीज मर्चेंट्स फर्स्ट लैंड इन गोवा? किस सदी में पहली बार पोर्तुगीज व्यापारी और वणिक गोवा में कदम रखे थे? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 16th। ओके, 16th सदी में पहली बार पोर्तुगीज व्यापारी और वणिक गोवा में कदम रखे थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इन 1999 हु वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हु वाज ओवरथ्रोन बाय ए मिलिट्री कॉप लीड बाय जनरल परवेज मुशर्रफ? फ्रेंड्स 1999 में पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर कौन थे जो कि मिलिट्री का मुख्य परवेज मुशर्रफ के द्वारा निकाले गए थे? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नवाज शरीफ। फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा पाकिस्तान में
जो उसका जो सरकार कौन चलाता है, उसका मिलिट्री चलाता है। ओके, मतलब मिलिट्री जो भी कहता है सरकार मिलिट्री के हिसाब से चलता है। ओके, सो फ्रेंड्स ये था प्रीवियस ईयर का कुछ क्वेश्चन आंसर। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड डेली एनटीपीसी एंड रेलवे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।